गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज है ट्यूसडे, मॉर्निंग का टाइम है, धूप निकल आई है। मैं हो चुकी हूँ स्कूल जाने के लिए रेडी। तो अब मैं स्कूल के लिए निकल गई हूँ और बाहर लगा था एक बहुत ही सुंदर सा फ्लावर। आज जो है बहुत तेज़ अच्छी धूप जो है निकल के आई थी। मैं स्कूल के लिए जा रही थी और स्कूल में आज हम लोगों ने की पार्टी, जलेबी, समोसे, पकौड़े, और फिर उसके बाद मैं आ गई थी घर वापस।